एक सारी बार खांसी रहा सांस सा उठा रहा उसकी दवाई बताओ न कोई। उसकी कति आराम तो साधारण दवाई है। के दवाई से? पीपल का पेड़ सारे मिले। हाँ सारा से। उसका पत्ता सुखा के शाम। अच्छा। बढ़िया। हाँ। फिर उनको पाउडर बना दो। पाउडर बना के कपड़ छान करके। अच्छा। कपड़ छान करके ना। हाँ। 2 ग्राम तो पत्ता पाउडर ले। अच्छा। और 1 चम्मच से। हाँ। सुबह शाम चाटे आराम हो जाए। कोई परहेज भी से ठंडा सिड़ा का कि मैं? भाई जिसका जुकाम सर्दी रहा उन्हें ठंडी चीज तो खानी ही नहीं चाहिए। अच्छा फरीज किए हैं? हाँ। अच्छा। कोई भी हो जाए। अच्छा। खांसी वाला चीज भी नहीं खाना, घी भी नहीं खाना चाहिए। ठीक। तो भाई सुन लो यार, थारा दादा ही दवाई बताया करियो प्रयोग, और सब भाण भाइयों ने मारी राम राम भाई।